हम लोग आ गए एको पार्क और ये वाला टिकट काउंटर है। उसके बाद में वहाँ पे एक बड़ा टिकट काउंटर है, तो मोस्टली यहाँ पे आपको इजी से मिल जाएगा। इसको देखो अच्छे से चश्मा वश्मा खरीद के रखी है और कैंडी खा रही थी। और ये दोनों को देखो क्या चल रहा है प्यार। चलो अभी चलते हैं लव बर्ड्स से मिलके। वी विल गो एंड सी ताजमहल एंड सब 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड जो है वो देखेंगे।